जय हिंद। आप देख रहे हैं CNCC टीवी न्यूज में ज्योति मखीजा आपके साथ। अमरेली जिले में तेज हवा बिजली के साथ कई जगहों पर भारी बारिश हुई है। तभी बढ़िया गांव में समीताए झुंडिया पिपरिया गांव में एक मकान पर बिजली गिरने से 2 मंजिला मकान गिर पड़ा है, जिसके कारण ग्रामीणों में भय फैला है। गाँव में खेती से गुजारा करते किसानों बालाबाई मूनपरा के मकान पर रात 4 बजे के अरसे में बिजली गिरने से 2 मंजिला मकान गिर पड़ा, लेकिन नसीब से कोई जानहानि नहीं हुई। भारी बारिश के कारण जिले में नदी नालों समेत खेतों में भी पानी बढ़ चुका है। प्रशासन द्वारा यहाँ अलर्ट जारी कर दिया गया है। अमरेली से संवाददाता अशोक मनवर की यह खास रिपोर्ट। 4 વાગે વીજળીનો કડાકો થયો ને પડી વીજળી પડી? હા, એટલે વીજળી પડવાથી આ બધું પડી ગયું? હા, એટલે અંદાજે તો કેટલા વાગ્યા છે રાતના? 4 થી 4:30. બરાબર.